अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ अजमेर की मशहूर जगह ताड़ागढ़ पर। और वहाँ पे कैसा क्या मंजर रहता है एक वो आपको दिखाने वाला हूँ। और वहाँ पे एक ज़िंदा करामत होती है, घोड़े की टाप में से घोड़े के चलने की आवाज़ आती है। वीडियो को पूरी देखना और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना। तो अभी चलते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ का ये खूबसूरत नज़ारा अजमेर शरीफ का। और अभी थोड़ा सा और बच गया है ताड़ागढ़, आप दिख रहे होंगे वहाँ पे ताड़ागढ़ है। तो अभी चलते हैं ऊपर की तरफ। तो गाइस, ये है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा। तो गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे बावड़ी भी बनी हुई है, और देख सकते हो अलम भी लगा हुआ है। और अलम के पास में आप देख सकते हो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। तो गाइस, अभी हम आ चुके हैं घोड़े की टाप के यहाँ पे, जहाँ पे 12,000 शहीदों की मज़ार भी है। तो अभी चलते हैं अंदर और मैं आपको दिखाता हूँ। और गाइस, ये जो आपको सामने मज़ारें दिख रही है इतनी सारी, ये 12,000 शहीदों की मज़ार है। और कहा जाता है अगर इनको कोई गिनता है तो यहाँ पर एक मतलब, तो गाइस ये जो मज़ार आपको दिख रही है सारी, ये है 12,000 शहीदों की मज़ार जो कि ताड़ागढ़ पर मौजूद है। और कहा जाता है अगर इसको कोई गिनता है तो ये कभी ज़्यादा हो जाती है और कभी कम हो जाती है। यहाँ की आज भी ज़िंदा करामत होती है। तो गाइस, व्लॉग में इतना ही था। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।